अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद राशिद बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। माशाल्लाह ये बकरे खड़े हुए सारे फोर सेल। किसी भाई को चाहिए रब्ता कर सकता है इंशाल्लाह, जायज़ मुनासिब कीमत में मिलेंगे। और किसी भाई ने हमारे फॉर्म पे विज़िट करना है इंशाल्लाह, वो भी कर सकता है जायज़ मुनासिब कीमत में इंशाल्लाह। उसे जानवर मिलेंगे छोटे बड़े हर साइज़ में। राजनपुरी छोटी बकरियाँ, बड़ी बकरियाँ और टेडी बरबरी हर नस्ल की इंशाल्लाह मिलेंगी। और माशाल्लाह हमारे फार्म पे एक नंबर चीज़ होती है प्योर राजनपुरी बिल्कुल। अगर किसी भाई ने मंडी में विज़िट करना है इंशाल्लाह, वो भी कर सकता है जायज़ मुनासिब कीमत में इंशाल्लाह, उसे भी जानवर मिलेंगे और एक नंबर क्वालिटी में। और माशाल्लाह सारे प्योर राजनपुरी हैं बिल्कुल खूबसूरत। इस रेंज में आपको मिलेंगे बकरे तकरीबन 21, 22, 23, 24, 20 से 25 की रेंज में हैं सारे बकरे। और माशाल्लाह सारे खूबसूरत है, प्योर राजनपुरी हैं बिल्कुल ओरिजिनल। ये देखें माशाल्लाह, और सबके माशाल्लाह कान बड़े हैं और प्योर राजनपुरी है। मुँह नाग माशाल्लाह बिल्कुल लोग हैं, खूबसूरत हैं। और भैया मैं आपको बकरे दिखाता हूँ। और ये बकरा माशाल्लाह खड़ा हुआ है इस रेंज में आपको मिलेगा 35,000 का बकरा। ये भी अच्छे माशाल्लाह। और ये माशाल्लाह खड़े हुए काफ़ी माशाल्लाह, यहाँ पर माल खड़ा हुआ छोटा बड़ा हर साइज़ में। ये देखें ये भी खूबसूरत बकरे माशाल्लाह। और यहाँ पे एक 4 बकरे खड़े हुए, ये भी काफ़ी खूबसूरत है माशाल्लाह। और ये माशाल्लाह एक ब्लैक खड़ा हुआ है, ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत बकरा है ये भी माशाल्लाह, अच्छी क्वालिटी में। और यहाँ पे माशाल्लाह 4 बकरे यहाँ पे खड़े हुए हैं और 2 बकरे माशाल्लाह खड़े हुए हैं। और ये यहाँ पे एक टिड्डा खड़ा हुआ है और यहाँ पे भी खड़े हुए हैं माशाल्लाह, काफ़ी बकरे खड़े हुए हैं, खूबसूरत है माशाल्लाह, एक से बढ़कर एक क्वालिटी में है माशाल्लाह। ये देखिए और भी माशाल्लाह काफ़ी सारे बकरे खड़े हैं, आप भी मैं दिखाऊंगा। ये सिंगों में खड़ा हुआ है, ये भी खूबसूरत बकरा है। और 3 बकरे ये खड़े हुए हैं, ये देखिए माशाल्लाह खूबसूरत है माशाल्लाह, एक से बढ़कर एक। और यहाँ पे 6 बकरे खड़े हुए हैं, ये भी प्योर गुलाबी हैं बिल्कुल ओरिजिनल। ये देखिए माशाल्लाह छोटे बड़े हर साइज़ में इंशाल्लाह आपको मिलेंगे। जिस भाई ने भी हमारे फार्म पे विजिट करना है इंशाल्लाह, जायज़ मुनासिब कीमत में इंशाल्लाह उससे जानवर मिलेंगे। और ये देखें माशाल्लाह यहाँ पे एक बकरा खड़ा हुआ है, खूबसूरत है माशाल्लाह, एक से बढ़कर एक। ये देखें क्वालिटी में चीज़ होगी इंशाल्लाह। और ये माशाल्लाह देखें यहाँ पे बड़ा बकरा खड़ा हुआ है, एक से बढ़कर एक माशाल्लाह बकरा खड़ा हुआ है। ये देखें ब्रीडर माशाल्लाह और खूबसूरत है माशाल्लाह। ये देखें जिस भाई ने भी हमारे फार्म पे विजिट करना है इंशाल्लाह उसे जायज़ मुनासिब कीमत में इंशाल्लाह उसे जानवर मिल जाएंगे डेरा गाजी खान। ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत बकरा, नाक देखें माशाल्लाह इसकी, और नीचे झालर देखें माशाल्लाह। और ये बकरा माशाल्लाह देखें खूबसूरत है माशाल्लाह, एक से बढ़कर एक। और 3 बकरे माशाल्लाह, ये देखें ये भी खूबसूरत बकरे हैं। और ये माशाल्लाह बकरा देखें एक से बढ़कर एक माशाल्लाह जानवर खड़ा हुआ है, खूबसूरत है माशाल्लाह सारे। जिस महीने मंडी में आना है, जुमेरात जुम्मे मंडी भी लिखती है इंशाल्लाह डेरा गाजी खान में, वो भी चेक कर सकते हैं आप। और जायज़ मुनासिब कीमत भी ज़्यादा नहीं होगी। और ये बड़ा बकरा खड़ा हुआ है, ये भी फोर सेल है। और ये खड़ा हुआ है और जोड़ी माशाल्लाह यहाँ पे खड़ी हुई है, सारे माशाल्लाह फोर सेल और खूबसूरत बकरे माशाल्लाह सारे। ये देखें एक से बढ़कर एक माशाल्लाह खूबसूरत। ये देखें माशाल्लाह क्वालिटी में माशाल्लाह। और ये क्वालिटी देखें। और ये बकरा माशाल्लाह खड़ा हुआ है, ये भी खूबसूरत बकरा है माशाल्लाह। अभी दांतों में 2 दांत है माशाल्लाह, अच्छी हाइट में। और ये माशाल्लाह जोड़ी देखें, ये भी काफ़ी खूबसूरत जोड़ी है माशाल्लाह। और ये मुझे लगता है 2 खसी बकरे, और ये 2 बड़े बकरे खड़े हुए हैं, ये भी फोर सेल है। किसी भी चाहिए रब्ता करेगा इंशाल्लाह, ये भी मिल जाएगी। और खूबसूरत बकरे हैं माशाल्लाह, ये देखें चेक कर सकते हैं आप, एक नंबर चीज़ होगी ओरिजिनल गारंटी के साथ। ये देखिए माशाल्लाह खूबसूरत माशाल्लाह जोड़ी है ये भी। और ये माशाल्लाह बहुत बड़ा बकरा यहाँ पे खड़ा हुआ है, ये भी फोर सेल है। किसी भी चाहिए रब्ता करेगा इंशाल्लाह मिल जाएगा। बहुत माशाल्लाह बड़ा बकरा है, खूबसूरत बकरा है। ये देखें माशाल्लाह मुँह देखें, झालर देखें, लंबाई देखें, वेल देखें माशाल्लाह इसकी, और अच्छी हाइट में माशाल्लाह। हाइट इसकी देखें, लंबाई लेंथ, ये देखें खूबसूरती माशाल्लाह लाजवाब है झालर। और 3 बकरे यहाँ पे माशाल्लाह खड़े हुए हैं, ये भी खूबसूरत बकरे हैं 3 के 3। और एक बकरा माशाल्लाह यहाँ पे खड़ा हुआ है, ये भी खूबसूरत है माशाल्लाह। मुँह देखें माशाल्लाह इसकी, झालर देखें, ये माशाल्लाह देखें लंबाई झालर माशाल्लाह बिल्कुल। और ये 2 खस्सी बकरे हैं माशाल्लाह, ये जोड़ी है 70,000 की। और बकरे माशाल्लाह दोनों खूबसूरत है, खस्सी है और माशाल्लाह वजनी बकरे हैं दोनों। और ये बकरा माशाल्लाह देखें, ये भी काफ़ी खूबसूरत बकरा है माशाल्लाह, लंबाई देखें, वेल देखें माशाल्लाह इसकी, एक नंबर है बिल्कुल ओरिजिनल। ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत है माशाल्लाह बकरा ये। और यहाँ भी बकरे माशाल्लाह खड़े हुए हैं खूबसूरत, एक से बढ़कर एक। ये देखें
और ये देखिए माशाल्लाह खूबसूरत बकरे हैं माशाल्लाह सारे ओरिजिनल। ये देखिए माशाल्लाह ये भी खूबसूरत बकरे हैं। ये देखिए माशाल्लाह काफ़ी सारा मंडी में माल है। जिस भाई ने भी मंडी में विजिट करना है इंशाल्लाह आ सकता है। जायज़ मुनासिब कीमत में इंशाल्लाह तो जानवर मिलेंगे खूबसूरत और एक से बढ़कर एक इंशाल्लाह। ये माशाल्लाह देखिए काफ़ी सारा माशाल्लाह यहाँ पे मंडी में माल खड़ा हुआ, छोटा बड़ा हर साइज़ में। और ये देखिए माशाल्लाह खूबसूरत से खूबसूरत बकरे यहाँ पे खड़े हुए। ये देखिए माशाल्लाह नाक इसका मुँह माशाल्लाह देखिए इंशाल्लाह लंबाई ओके। बहुत बकरे माशाल्लाह खड़े हुए, छोटे बड़े हर साइज़ में यहाँ पे खड़े हुए। ये देखिए माशाल्लाह और ये देखिए माशाल्लाह और खूबसूरती माशाल्लाह इनके देखें लाजवाब बकरे हैं बिल्कुल। ये देखिए और मैं आपको बकरियाँ भी दिखाऊंगा। और ये बकरा माशाल्लाह देखें और ये माशाल्लाह बकरे देखें, इसमें कुछ ब्लैक में भी हैं कुछ राजनपुरी हैं। ये भी खूबसूरत बकरे हैं माशाल्लाह सारे। और ये बड़ा बकरा है खड़ा हुआ है और ये छोटे बकरे हैं माशाल्लाह सारे माशाल्लाह एक से बढ़कर एक यहाँ पे बकरा खड़ा हुआ है, छोटे बड़े हर साइज़ में। ये देखिए माशाल्लाह ये देखिए खूबसूरत है माशाल्लाह। और ये देखिए माशाल्लाह और ये ब्लैक बकरा खड़ा हुआ है, ये भी फोर सेल है किसी पे को चाहिए तो। ये देखिए और ये माशाल्लाह देखिए खूबसूरत है माशाल्लाह एक से बढ़कर एक क्वालिटी में है माशाल्लाह।